हेलो एवरीवन, मैं आपका दोस्त संदीप ईमान। बदलते मौसम में या फिर सर्दी के मौसम में खांसी जुकाम एक आम समस्या है। अधिकतर लोग इससे जूझते हैं। जुकाम के साथ में खांसी आना लाजमी होता है। जुकाम के साथ साथ खांसी भी आ जाती है। खांसी एक ऐसी समस्या है जो कि आपके फेफड़ों को बहुत नुकसान दे सकती है। धीरे धीरे यह बहुत बड़ी बीमारी के रूप में विकराल रूप ले सकती है, जैसा कि टीबी। खांसी से निजात पाने के घरेलू रामबाण इलाज। नंबर 1, तुलसी। तुलसी के पत्ते सुबह खाली पेट 4-5 पत्ते चबाएं या फिर इनका काढ़ा बनाकर उसको पीने से खांसी में आराम मिलेगा। तुलसी के पत्तों का काढ़ा कैसे बनाएं? 5-6 पत्ते तुलसी के लें, एक छोटा पीस अदरक का लें, 5 या 6 काली मिर्च लें और इनको उबाल दें। अच्छी तरह से 10 मिनट उबालने के बाद ठंडा होने पर इसमें 1 चम्मच या आधा नींबू डाल के इसके काढ़े का सेवन करें तो खांसी में अत्यधिक लाभ होगा। या तुलसी की चाय पिए, इससे भी बहुत आराम मिलेगा। नंबर 2, शहद। 1 चम्मच शहद में 1 चम्मच अदरक का रस और कुछ काली मिर्च का पाउडर, तीनों को एक जगह मिक्स करके दिन में 2 बार लें। इससे भी खांसी में बहुत जल्दी आराम मिलेगा। नंबर 3, मुलैठी। 1 चम्मच मुलैठी गर्म पानी में मिलाकर दिन में 2-3 बार पीने से खांसी में बहुत अधिक आराम मिलेगा। मुलैठी की चाय बनाकर मुलैठी का 1 छोटा टुकड़ा लें और 1 अदरक का छोटा टुकड़ा लें और इनको पकाएं। पकाने के बाद इसकी चाय बनाकर पीने से खांसी में अत्यधिक लाभ मिलेगा। मुलैठी का काढ़ा बनाकर। मुलैठी का काढ़ा बनाने के लिए 1 चम्मच मुलैठी पाउडर, 1 चुटकी दालचीनी पाउडर, कुछ काली मिर्च का पाउडर और 5-6 तुलसी का पत्ते मिलाकर उसको गर्म करें। गर्म करने के बाद जब ठंडा हो जाए तो उसमें शहद मिलाकर पिएं। लगभग दिन में 2-3 बार पीने से खांसी में बहुत आराम मिलेगा। नंबर 4, पीपली पाउडर। पीपली पाउडर 1 चुटकी शहद में मिलाकर चाटने से खांसी में अत्यधिक आराम मिलेगा। ये दिन में 2-3 बार करें तो इससे खांसी में आराम मिलेगा। नंबर 5, सौंठ। आधा चम्मच सौंठ पाउडर को शहद में मिक्स करके खाने से खांसी में आराम मिलेगा। लगभग 2-3 बार इसको खाएं तो खांसी में अत्यधिक लाभ मिलेगा। तो इस प्रकार कुछ घरेलू उपाय करके भी हम खांसी पर नियंत्रण कर सकते हैं। खांसी होने के कारण। खांसी का आम कारण एलर्जी या बदलता मौसम हो सकता है। इस तरह के बदलते मौसम में नाक चलने के साथ साथ खांसी भी हो सकती है। सर्दी में आम समस्या है। इसके अलावा अपच भी खांसी का कारण हो सकता है। फेफड़ों के रोग जैसे निमोनिया, ब्रोंकाइटिस या अस्थमा के कारण भी खांसी हो सकती है।
खांसी के प्रकार। मुख्यतः खांसी 3 प्रकार की होती है, जिसमें एक्यूट खांसी, सब एक्यूट खांसी, क्रोनिक खांसी आदि हो सकती है। इसके साथ में काली खांसी, सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी या रात को सोते वक्त होने वाली खांसी। खांसी आने के मुख्य कारण: धूम्रपान करना, निष्क्रिय धूम्रपान। निष्क्रिय धूम्रपान के साथ साथ पुरानी खांसी का जोखिम मुख्य है। हालांकि अस्थमा, एलर्जी, COPD, संक्रमण, कुछ दवाएं आदि भी खांसी का कारण हो सकती है, या एसिड रिफ्लैक्स भी कुछ कारण हो सकते हैं। महिलाओं में दीर्घकालीन खांसी होने की संभावना अधिक होती है, क्योंकि उनकी खांसी की प्रतिक्रिया अधिक संवेदनशील होती है। खांसी किसकी कमी से होती है? यदि आपको जुखाम, खांसी आदि की समस्या बार बार आती है या आती ही रहती है, तो हो सकता है आपके शरीर में विटामिन सी की कमी हो। विटामिन सी की कमी के कारण भी आपको खांसी जुखाम हो सकता है। विटामिन सी से भरपूर खाद्य पदार्थ को सेवन करके भी हम खांसी जुखाम से छुटकारा पा सकते हैं। विटामिन सी से भरपूर खाद्य पदार्थ जैसे कि संतरा, नींबू, ब्रोकली आदि का सेवन करके भी हम खांसी जुखाम से कुछ हद तक छुटकारा पा सकते हैं। इससे आपका इम्यूनिटी सिस्टम स्ट्रोंग होगा और जुखाम झपका कम से कम लगेगा, और यह जुखाम से बचाव में मदद करेगा। खांसी ठीक करने का विटामिन सी एक सटीक उपाय है। इस प्रकार विटामिन सी से भरपूर खाद्य पदार्थ खाकर भी हम खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। इसलिए अधिक से अधिक विटामिन सी का सेवन करें। बार बार खांसी होने से होने वाले रोग: अस्थमा बार बार आने वाली खांसी से होने वाला रोग है। यह पुरानी या बार बार होने वाली खांसी से बनता है, जिसको कि इनहेलर से ठीक या कंट्रोल किया जा सकता है। इसके अलावा इसका कोई उपाय नहीं होता। खांसी की गंभीर अवस्था: यदि खांसी आपको 3 हफ्ते या 3 हफ्ते से कम रहती है, तो इस प्रकार की खांसी को तीव्र खांसी कहा जाता है। अगर वयस्कों में यह 8 हफ्ते और बच्चों में 3 हफ्ते तक रहती है, तो इस प्रकार की खांसी को जीर्ण कहा जाता है। क्रोनिक फेफड़ों की बीमारी के संक्रमण की खांसी सबसे ज़्यादा गंभीर खांसी है। अधिक समय तक खांसी का रहना या अधिक समय तक खांसी का रहने के कारण: लंबे समय तक फेफड़ों में रुकावट, बलगम का रंगीन आना आदि मुख्य कारण हो सकते हैं। COPD के कारण लगातार खांसी आती है। धूम्रपान करना या सेकंड हैंड स्मोक या वायु प्रदूषण अधिक समय तक खांसी रहने के कारण हो सकते हैं।